खारजा डेविड लेमी ने कहा बरतानवी हुकूत को की संगीनी का मुकम्मल इतराक है इस्तेमाल नहीं करना चाहिए अमरीकी सदर की पाक भारत ख़्यात को एक साथ डिनर कराने की ख्वाहिश अपने वजी खारजा को मुखातिब करते हुए कहा मार्को ये कितना अच्छा होगा की दोनों को बाहर डिनर पर लेकर जाए वजी खारजा मार्को रुपये मुस्कुराती है रियाद में सऊदी अमेरिकन इन्वेस्टमेंट फोरम से खिताब में डोनल्ड ट्रम्प ने कहा पाकिस्तान और भारत में तारीखी जंग बंदी कराई कशीदगी बढ़ रही थी लाखों लोग कत्ल हो सकते थे बाद भारत दोस्तों को कहा आप झगड़ा छोड़े तजारत करें न्यूक्लियर मिसाइलों के बजाय तजारत का सोचे मिसाइल ट्रेड न करें वो ट्रेड करें जो आपको खूबसूरत बनाए पाकिस्तान भारत की क्यादतें मजबूत और जहीन है उम्मीद है ऐसी पाए कायम रहेगा मार्को रूबी और जेरी इवेंट्स की कोशिशों से दोनों मुल्क रुक सीज फायर कराने पर अमरीकी इंतजामिया पर फ्र है अमरीका की फौज ताकतवर है लेकिन मुझे जंगे पसंद नहीं इस्लामाबाद में भारतीय हाई कमीशन का एहलकार नापसंदीदा सरगर्मियों में मुल्वज हुकूमत ने 24 घंटे में पाकिस्तान छोड़ने की हिदायत कर दी तर्जुमान ने बताया भारतीय एहलकार की हैसियत के मुनाफी थी मुतल एहलकार की सरगर्मियों पर पाकिस्तान को शदीद तहफा है भारतीय नज़म को तलब करके पाकिस्तान के फैसले ऐसी आगाह कर दिया गया तो गुमते पाकिस्तान ने फैसला मुल्की सलामती के मफाद में किया दो काले तो एक सदर का पाकिस्तान की हिमात का वाज ऐलान कहा अच्छे और बुरे वक्त में पाकिस्तान के साथ खड़े रहेंगे और उर्दबान ने काबीना इजलास के खिताब में कहा पाकिस्तान और भारत में तनाव कम करने के लिए कोशिशें की दोनों मुल्कों में जंगबंदी पर खुशी है पाक भारत तनाव इंतहाई खतरनाक सतह तक पहुँच गया था ख्वाहिश है पानी के मसले समेत तमाम मसायल पुरसकून तरीके से हल हो जाए दौरानी कशीद ही अपने भाई वजीर आजम शहबाज शरीफ को टेलीफोन किया पाकिस्तानी भाइयों को उनके सब्र और तहमुल और दानिश मंदाना मौक आरोप मुबारकबाद पेश करता हूँ। पाकिस्तान इसके आलंगेजी पर उकसाने में ना है। तुर्क सेब नहीं खाएंगे बोल भी नहीं जाएंगे पाक तुर्क भाईचारा भारत को एक हाथ नहीं भरा पाकिस्तान की पतह पर तुर्की और आजाबाई जान में जश्न मोदी का गोदी मीडिया तिल मिला उठा पूने में तुर्क सेबो के बॉयकॉट की मुहिम चला दी बाकू और इस्ताम्बुल का बॉयकॉट कर दिया तो बॉयकॉट की मुहिम भी चल गई। मार्का हक में चालीस शहरी शहीद एक सौ इक्कीस जख्मी हुए शौदा में सात खातन और पंद्रह बच्चे शामिल मादरे वतन के दिफाव में ग्यारह जवानों ने जामी शहादत पोष किया शौदा में पाक खुजाए के फॉरन लीडर उस्मान यूसुफ शामिल मारका हक के दौरान चौहदा जख्मियों की तफ्लात जारी आई एस पी आर का कहना है भारतीय जाहियत के जवाब में पाक फौज ने मारका हक के तहत मुंह तोड़ जवाबी हमले किए शौदा की अजीम कुर्बानियाम हमेशा याद रखेगी पाकिस्तान की मुसल्लाफ पाकिस्तानी आवाम के साथ मिलकर चौहदा को जबरदस्त खिराज अकीदत पेश करती है जख्मियों की जल्द जल्दियाबी के लिए दुआ को हैदर आसफ जरदारी और वजी अजम शहबाज शरीफ का भारतीय हमलों में शहीद होने वालों को फराज कैदत जख्मियों की जल्द सेहतियाबी के लिए दुआ सदर जरदारी ने कहा ऑपरेशन बुनियान मैसूर ऐसी बहादुर अफवाज ने दुश्मन का जरूर में, में मिला दिया पाकिस्तानी कौम और उसकी बहादुर भी की सीधी जारहियत का जवाब देने के लिए हर वक्त तैयार है मुल्क की सलामती और खुद मुख्तारी आरोप होने वाले हर हमले का मुंह तोड़ तो जवाब देंगे वजी अजम शहबाज शरीफ ने कहा मुझ समय पूरे कौम को अपने शहदा और उनके अरखाना आरोप फख्र है ऑपरेशन बुनियाद मरसूस ने भारत को भरपूर जवाब दिया भारत की अददी बरतरी की खुशबहनी साखी और वाज कर दिया खत्ते में दूसरे मुल्कों की सलामीत का एहतराम करना होगा पी पीटीआई की के पेरोल आरोप रिहाई की दरखास्त का समाप्त के लिए मुकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दरख्वास्तर एतराज के साथ समाप्त होगी अमीन नापुर ने दरखास्त मुल्क की मौजूदा हालात के पेशे नज़र बानी की पेरोल पर रिहाई की, की। इसरान खान ने कहा आपने जब जवाब दे दिया उसको मोदी इंतकाम लेगा इस वक्त हमारा फोकस हिंदुस्तान पे होना चाहिए बानी बीच गाय ऐसी अदियाला जेल में मुलाकात कर गए अलीमा खानम समेत तीनों बहनों की बानी से कॉन्फ्रेंस रूम में मुलाकात कराई गई अलीमा खान ने मीडिया से गुफ्तु में बताया बानी ने खबरदार किया है की मोदी इंतकाम लेने के लिए हमला कर सकता है बानी ने कहा है जुनेद अकबर पब्लिक अकाउंट कमेटी और पार्टी सदारत इकट्ठी चला सकते हैं तो उन पर छोड़ दूंगा वो कौन सा अहदा रखना चाहते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अलीमा खानम और रऊफ हसन का नाम सफरी पाबंदी की फहिस्त से निकालने का हुक्म और पाकिस्तान के अदा की कोर कमांडर कराची, ने अफसरों और जवानों के साथ नवाफिल अदा किए पाकिस्तान के लिए फरक शगा फौज की तारीखी फतह आरोप इस्लामाबाद पुलिस की रैली फॉर्म को दस मई की तारीखी फतह की मुबारकबाद दी आई जी इस्लामा अली नासवी ने कहा मुसल्ला ने सीसा पिलाई दीवार बनकर दुश्मन का मुकाबला किया ये पता दुनिया के लिए पैगाम है की पाकिस्तान अपना दिफा करना बखूबी जानता है मुल्क के मुख्तु शहरों में रैलियाँ कराची में ताजर बरादरी ने अफाल पाकिस्तान से एकजहती का इजहार किया कोटली में खातन बच्चों और तलबा की रैली मुल्क के दीगर शहरों में भी रैलियाँ निकाली गई फलस्तीनियों की अब बात हो रही है टरी जनरल का गजा की नाकाबंदी खत्म करने का मुतालबा हमारे अमरीकी ने इसराइली को रिहा कर दिया आर्डन अलेगेंडर को उद करता हूँ की आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारा